पति पत्नी ने मौज मस्ती के चक्कर में गलती से 8 बच्चों को जन्म। बच्चे एक ही कमरे में रहे, लेकिन रूम में जगह न होने के कारण बच्चे आपस में रोजाना झगड़ा करते। फिर पति ने होम डिजाइनर को बुलाकर एक लग्जरी रूम बनाने के लिए बोला। डिजाइनर ने बिस्तर का फ्रेम के रूप में स्टील के 8 सर्कल स्थापित करने का फैसला और ऊपर के स्तंभों का एक ढेर स्थापित। फिर 4 बेड इस तरफ 4 बेड उस तरफ स्थापित। दोनों बिस्तर के किनारे की जगहों में 4 दराजे लगे, जिसमें कपड़े को रखने में आसानी हो और दराजे में झाली लगाए धूलकण से कपड़े को सुरक्षित। फिर बेड के बगल में जाली का उपयोग करें, क्योंकि बच्चे सोते समय गिरे नहीं, और सीढ़ी लगाना ना भूलें ताकि लड़के बिस्तर तक पहुंच। चारों बिस्तरों की नीचे के स्थान में 4 दराजे बनाए, जिसमें 8 पुत्रों के गंदे मोजे कपड़े धक्का मुक्की करते बच्चों के लिए 5 अलमारियों के बीच में एक पुस्तकालय बना, जिसमें बच्चों की पुस्तकें परीक्षा सामग्री को बेहतरीन ढंग से रखें। बेड के बीच में टेबल लगाए, 8 बच्चे साथ मिलकर पढ़ाई करें। छत में 2 पंखे और लाइट लगाए। लेकिन कमरा का फाइनल लुक देखने से पहले भोलेनाथ जो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में हर हर महादेव लिखेगा, उनकी सारी मनोकामनाएं पूरी कर देना। अंत में लग्जरी रूम बनकर तैयार है।